It's game time, squad. हे गाइस, मेरा नाम है सोनू। आप देख रहे हैं टेक मुंबईकर और गेमिंग ईयरबड्स का धमाल मचा हुआ है। बहुत सारे गेमिंग ईयरबड्स लॉन्च हो रहे हैं बजट प्राइसिंग में। और विंग्स जो जाना जाता है गेमिंग ईयरबड्स के लिए, उन्होंने अपने दो न्यू गेमिंग ईयरबड्स को इंडिया में लॉन्च कर दिया है। एक है विंग्स फैंटम प्रो, जो कि विंग्स फैंटम का बड़ा भाई है, अपग्रेडेड वर्जन, और एक है विंग्स एक्स फायर। दोनों ही गेमिंग ईयरबड्स है, दोनों ही अच्छी प्राइसिंग पे आते हैं। और इस वीडियो में करने वाला हूं दोनों का अनबॉक्सिंग और आप सभी को बताऊंगा कि ये ईयरबड्स कैसे हैं। सारी टेस्टिंग करेंगे इन ईयरबड्स की और आपको बताऊंगा कि इसकी बिल्ड क्वालिटी कैसी है, डिजाइन कैसा है, साउंड क्वालिटी कैसी, गेमिंग के लिए कैसा है, कॉल क्वालिटी कैसी, बैटरी कैसी, सब कुछ आपको डिटेल में बताने वाला हूं। तो वीडियो को एंड तक देखते रहना और इस वीडियो को लाइक कर देना। और इसी के साथ में अगर अभी तक आप अपने इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं करें तो बिहाइंड द सीन्स के लिए आप अपने इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। एंड नाउ लेट्स स्टार्ट द अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू ऑफ विंग्स फैंटम प्रो एंड विंग्स एक्स फायर। सो गाइस, सबसे पहले स्टार्ट करते हैं दोनों की अनबॉक्सिंग से और देखते हैं कि बॉक्स के अंदर में क्या क्या देखने मिलता है और जो हमारा ईयरबड्स है वो कैसा है। सो गाइस, ये हमारे ईयरबड्स के बॉक्स, ये है विंग्स फैंटम प्रो और ये है विंग्स एक्स फायर। दोनों यहाँ पे काफी ज्यादा सही लगते हैं और जो विंग्स के गेमिंग ईयरबड्स के बॉक्स होते हैं वो काफी ज्यादा सही पैकेजिंग के साथ में आते हैं। लेफ्ट साइड में आपको यहाँ पे की फीचर्स देखने मिल जाते हैं दोनों ईयरबड्स के, बट डोंट वरी, आगे मैं आपको सारी चीजें डिटेल में बताने वाला हूँ। बॉक्स के बैक साइड में आपको यहाँ पे कुछ डिटेल्स देखने मिल जाते हैं इंक्लूडिंग प्राइसिंग। और प्राइसिंग की बात करूँ तो मैं वीडियो के एंड में आपको इसकी प्राइसिंग बताने वाला हूँ। अब फटाफट इन्हें ओपन कर लेते हैं और एक एक करके देखते हैं कि बॉक्स के अंदर में क्या क्या देखने मिलता है और जो हमारा ईयरबड्स है वो एक्चुअली कैसा है। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं यहाँ पे विंग्स फैंटम प्रो से और इसे मैं यहाँ से कुछ इस तरीके से निकाल लेता हूँ। ओके, सो कुछ इस तरीके का आपको वहाँ पे इनसाइड कंटेंट देखने मिल जाएगा। सबसे पहले आपको वहाँ पे ईयरबड्स देखने मिल जाते हैं, साथ में आपको वहाँ पे केस देखने मिल जाएगा और इसे मैं यहाँ से निकाल के आपको दिखा दूँ। क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा सही लग रही है फर्स्ट इंप्रेशन में, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसे मैं रख देता हूँ थोड़ी देर के लिए साइड में और देखते हैं कि बॉक्स के अंदर में और क्या क्या देखने मिल जाता है। इसके अलावा एक्स्ट्रा ये कप्स आपको वहाँ पे देखने मिल जाएंगे अलग अलग साइजेस में। साथ में टाइप सी वाला चार्जिंग केबल आपको यहाँ पे बॉक्स के अंदर देखने मिल जाएगा। इसके अलावा सबसे लास्ट में यूजर मैनुअल एंड वारंटी कार्ड दोनों आपको यहाँ पे देखने मिल जाते हैं। और इन ईयरबड्स में आपको 1 ईयर का रिप्लेसमेंट वारंटी देखने मिल जाता है, जो कि काफी अच्छी बात है। अब एक्स फायर को भी यहाँ से ओपन कर लेते हैं और यहाँ पे भी आपको सेम तरीके का बॉक्स कंटेंट देखने मिल जाता है। सबसे पहले ईयरबड्स और साथ में आपको यहाँ पे केस देखने मिल जाएगा। इसके केस को भी यहाँ से ओपन करके देख लेते हैं। और एक चीज कहना चाहूंगा, फर्स्ट इंप्रेशन में जो उनकी बिल्ड क्वालिटी है वो काफी ज्यादा सही लग रही है और ये कुछ इस तरीके का आपको वहाँ पे दिखाई देगा। काफ़ी ज़्यादा सही लग रहा है और काफ़ी ज़्यादा गेमिंग वाला फीलिंग दे रहा है। यहाँ पे टॉप वाला ट्रांसपेरेंट है, इसके बारे में बाद में बात करेंगे। इसके अलावा अगर देखो बॉक्स के अंदर तो यहाँ पे भी आपको एक्स्ट्रा ये कप्स देखने मिल जाएंगे। साथ में टाइप सी वाला चार्जिंग केबल आपको बॉक्स के अंदर देखने मिल जाएगा। और सबसे लास्ट में बॉक्स के अंदर आपको यूजर मैनुअल एंड 1 ईयर का रिप्लेसमेंट वारंटी कार्ड देखने मिल जाता है। सो गाइस, कुछ इस तरीके का आपको यहाँ पे बॉक्स कंटेंट देखने मिल जाता है। अब बॉक्स को रखते हैं साइड में और बात करते हैं हमारे मेन ईयरबड्स की। सो गाइस, सबसे पहले स्टार्ट करते हैं इसके डिजाइन एंड बिल्ड क्वालिटी से। और सबसे पहले अगर बात करूँ यहाँ पे विंग्स फैंटम प्रो की, तो जो इसकी डिजाइन है मुझे यहाँ पे काफी ज्यादा सही लगी। थोड़ी सी फ्यूचरिस्टिक लगती है, जैसे कि एक स्पेसशिप जैसा डिजाइन आपको यहाँ पे देखने मिल जाता है। टॉप में आपको यहाँ पे विंग्स की ब्रांडिंग देखने मिल जाएगी। बैक साइड में आपको यहाँ पे टाइप सी वाला चार्जिंग पोर्ट देखने मिल जाता है। पीछे का साइड प्लेन है, लेकिन जो इसकी बिल्ड क्वालिटी वो मुझे यहाँ पे काफी ज्यादा सही लग रही है। और जो ये वाला पार्ट है वो ब्लैक ट्रांसपेरेंट आपको यहाँ पे देखने मिलता है, जिसके अंदर आपको यहाँ पे ईयरबड्स देखने मिल जाएगा कुछ इस तरीके का। और इसे ओपन करते साथ ही आपको यहाँ पे एलईडी लाइट्स देखने मिलता है कुछ इस तरीके का, जो कि काफी ज्यादा सही लगता है। और साथ में ईयरबड्स में भी आपको एलईडी लाइट देखने मिल जाता है ग्रीन कलर का, जो कि दिखने में काफी ज्यादा सही लगता है। और इनके अलावा अगर बात करूँ यहाँ पे इसके ओवरऑल केस की बिल्ड क्वालिटी की, तो मुझे यहाँ पे काफी ज्यादा सॉलिड लगी। अच्छी क्वालिटी आपको यहाँ पे देखने मिल जाती है। जो मटेरियल है वो प्लास्टिक है, लेकिन जो क्वालिटी है वो अच्छी आपको यहाँ पे देखने मिलती है। साथ में जो इसके हिंजेस है वो भी काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग लगते हैं। और इनके अलावा अगर बात करूँ यहाँ पे ईयरबड्स की, तो इन्हें मैं यहाँ से निकाल लेता हूँ। जो ईयरबड्स है उनकी भी क्वालिटी काफी ज्यादा सही लग रही है। ये वाला पार्ट आपको यहाँ पे रबराइज देखने मिलता है और ओवरऑल ये प्लास्टिक मटेरियल, लेकिन रबराइज होने की वजह से कानों में काफी अच्छी फिटिंग आ जाती है। साथ में जो डिजाइन है वो आपको यहाँ पे विंग्स फैंटम जैसा मिलता जुलता है, लेकिन जो एलईडी रिंग्स है वो आपको पे थोड़ी सी अलग देखने मिलती है। अगर मैं साइड बाय साइड दिखाऊं तो आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके का आपको यहाँ पे डिफरेंस देखने मिलता है। ये है विंग्स फैंटम प्रो का और ये है विंग्स फैंटम का ईयरबड्स। कुछ इस तरीके का माइनर से चेंजेस आपको यहाँ पे डिजाइन में देखने मिल जाता है। बाकी इनके अलावा जो यहाँ पे आपको बिल्ड क्वालिटी देखने मिलती है वो सेम एज इट इज देखने मिल जाती है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। दोनों ही प्रीमियम लगते हैं रबराइज फिनिशिंग होने की वजह से। और एट लास्ट अगर मैं बोलूँ तो इसकी भी डिजाइन एंड बिल्ड क्वालिटी मुझे यहाँ पे अच्छी लगी। इसके अलावा अगर मैं बात करूँ यहाँ पे विंग्स एक्स
एक्सपायर के डिजाइन एंड बिल्ड क्वालिटी की, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं थोड़ा सा डायमंड कटिंग वाला आपको यहाँ पे शेप देखने मिल जाता है इसके टॉप साइड में कुछ इस तरीके का। और अगर बात करूँ यहाँ पे विंग्स की ब्रांडिंग देखने मिलती है, लेकिन ये वाला जो पार्ट है वो यहाँ पे ब्लैक ट्रांसपेरेंट है, सेम जैसा आपको विंग्स फैंटम प्रो में देखने मिलता है। और जो ये वाला एरिया है वो थोड़ा सा बड़ा है एज कम्पेयर टू विंग्स फैंटम प्रो, और लाइटिंग ऑन होने के बाद ये काफी ज्यादा सही लगता है जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। और अगर बात करूँ यहाँ पे इसके बैक साइड की, तो यहाँ पे भी आपको टाइप सी वाला चार्जिंग पोर्ट देखने मिल जाएगा। और अगर बात करूँ नीचे की साइड की, तो ये भी प्लेन है। और अगर आप इसे ओपन करेंगे, लेफ्ट एंड राइट इंडिकेशन आपको यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देगा, साथ में ये है चार्जिंग इंडिकेशन। और इसी के साथ में ये जो लाइट्स है ये RGB कलर के साथ में आते हैं, यानी रेड ब्लू ग्रीन ये 3 कलर में आपको यहाँ पे ये लाइट्स देखने मिलते हैं। इनके अलावा और कोई कलर आपको यहाँ पे देखने नहीं मिलता है। साथ में अगर बात करूँ ईयरबड्स की, तो इसे मैं यहाँ से निकाल लेता हूँ। तो जो विंग्स एक्सपायर का ईयरबड्स है वहाँ पे भी आपको एक्स टाइप में ग्रीन कलर में LED लाइट्स देखने मिल जाता है दोनों ईयरबड्स में, जो कि काफी ज्यादा सही लगता है। और अगर बात करूँ इनके डिजाइन एंड बिल्ड क्वालिटी की, इसकी डिजाइन एंड बिल्ड क्वालिटी वो प्राइस के हिसाब से मुझे यहाँ पे सही लगी। और गाइस अगर बात करूं यहाँ पे कानों में फिटिंग की इन ईयरबड्स की, तो सबसे पहले अगर बात करूं विंग्स फैंटम प्रो की, तो ये आता है रबराइज फिनिश के साथ में, जिसकी वजह से जो कानों में काफी इजीली और काफी अच्छे से फिट हो जाता है। इतनी अच्छी फिटिंग है कि इजीली गिरता भी नहीं है। इवन अगर आप रनिंग कर रहे हैं, लेट के मूवी वगैरह देख रहे हैं या फिर सॉन्ग्स वगैरह सुन रहे हैं, तो ये इजीली कानों से गिरता नहीं, काफी कंफर्टेबल है और काफी अच्छे से कानों में फिट हो जाता है। और अगर बात करूं विंग्स एक्सपायर की, तो हालांकि ये रबराइज फिनिश के साथ में नहीं आता है, लेकिन इसमें आपको इनर स्टाइल देखने मिल जाता है। दोनों ईयरबड्स में आपको इन ईयर स्टाइल देखने मिलते हैं, तो एक कानों में काफी अच्छे से आ जाते हैं, काफी अच्छे से फिट हो जाते हैं और इजीली गिरते नहीं है। यहाँ पे भी मैं सेम कहना चाहूंगा, चाहे आप रनिंग कर रहे हो, जिम कर रहे हो, लेट कर मूवी देख रहे हो, आपके कानों से ये इजीली गिरते नहीं। फिटिंग के मामले में और कंफर्ट के मामले में दोनों ईयरबड्स काफी अच्छे हैं। और गाइस आप में से बहुत सारे लोग पूछते हैं कि क्या हम एक ईयरबड्स को एक टाइम पे यूज कर सकते हैं, तो यस, आप यहाँ पे सिंगल ईयरबड्स को भी यूज कर सकते हैं और सिंगल वाले को आप यहाँ पे केस में रख के बंद भी कर सकते हैं। और गाइस अगर बात करूं दोनों ईयरबड्स के स्पेक्स एंड फीचर्स की, तो इसमें आपको देखने मिल जाता है डेडिकेटेड गेमिंग मोड दोनों ईयरबड्स में, क्योंकि दोनों ही गेमिंग ईयरबड्स है आपको यहाँ पे 65 मिलीसेकंड्स की लो लेटेंसी देखने मिलती है। साथ में इस वाली ईयरबड्स में यानी विंग्स एक्सपायर में आपको 8 mm का ड्राइवर्स देखने मिलता है और विंग्स फैंटम प्रो में आपको यहाँ पे 12 mm का ड्राइवर्स देखने मिल जाता है। साथ में दोनों ईयरबड्स में आपको MEMS माइक देखने मिल जाता है फॉर बेटर कॉल क्वालिटी, और इसी के साथ में दोनों ही IPX5 की रेटिंग के साथ में आते हैं और दोनों में आपको यहाँ पे फुल टच कंट्रोल देखने मिल जाता है। और अगर बात करूं यहाँ पे टच कंट्रोल की, तो इन्हें यहाँ पे टेस्ट कर लेते हैं। सो फर्स्ट ऑफ ऑल अगर आपको कॉल आता है और कॉल को आपको एक्सेप्ट करना है या फिर रिजेक्ट करना है, तो आपको डबल टैप करना होगा, एक्सेप्ट हो जाएगा, रिजेक्ट हो जाएगा। और अगर आप कॉलिंग ले रहे हैं और कॉल को कट करना है, तो 2 सेकंड तक आपको प्रेस करे रखना है और कॉल कट हो जाएगा। इसके अलावा अगर आप यहाँ पे सॉन्ग्स को प्ले एंड पॉज करना चाहते हैं, तो डबल टैप करना होगा प्ले करने के लिए और डबल टैप करना होगा पॉज करने के लिए। कुछ इस तरीके से आप यहाँ पे कंट्रोल कर सकते हैं। साथ में वॉल्यूम भी एडजस्ट कर सकते हैं आप यहाँ पे इन ईयरबड्स के थ्रू। आपको सिंगल टच करना है राइट वाले पे वॉल्यूम ज्यादा करने के लिए और लेफ्ट वाले पे टच करना है वॉल्यूम कम करने के लिए। और अगर आपको ट्रैक को चेंज करना है, नेक्स्ट जाना है, तो राइट वाले पे 3 टैप करना होगा और ट्रैक यहाँ पे चेंज हो जाएगा। और अगर आपको प्रीवियस वाले ट्रैक पे जाना है, तो लेफ्ट वाले पे 1 2 3 टच करना है, ऐसे ये प्रीवियस सॉन्ग पे आ जाएगा। और अगर आपको गेमिंग मोड ऑन करना है, तो आपको राइट वाले ईयरबड्स पे 2 सेकंड तक प्रेस कर रखना है और जो गेमिंग मोड है वो यहाँ पे ऑन हो जाएगा और कुछ इस तरीके आपको यहाँ पे साउंड सुनाई देगा। और साथ में ये ब्रीथेबल LED भी यहाँ पे ऑन हो जाएगा गेमिंग मोड में। और अगर आपको गेमिंग मोड लेफ्ट करना है, तो 2 सेकंड तक प्रेस कर रखना है और गेमिंग मोड यहाँ पे लेफ्ट हो जाएगा। सेम अगर आपको यहाँ पे सीरी या फिर गूगल असिस्टेंट को ऑन करना है, तो लेफ्ट वाले पे आपको 2 सेकंड तक प्रेस कर रखना है और जो सीरी या फिर गूगल असिस्टेंट है वो यहाँ पे ऑन हो जाएगा। सो गाइस अब बात करते हैं दोनों ईयरबड्स के कॉल क्वालिटी की एंड माइक टेस्ट की, क्योंकि दोनों ईयरबड्स आपको MEMS माइक के साथ में आते हैं, यानी दोनों में आपको अच्छे कॉल क्वालिटी वाला फीचर देखने मिल जाता है। लेकिन अगर बात करें यहाँ पे टेस्टिंग की, तो फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे बात करते हैं विंग्स फैंटम प्रो की। और अगर बात करें इसके माइक क्वालिटी की, तो अब ये जो ऑडियो आप यहाँ पे सुन रहे हैं वो डायरेक्टली रिकॉर्ड हो रहा है इसके माइक के थ्रू। सो कुछ इस तरीके का आपको यहाँ पे ऑडियो एक्सपीरियंस देखने मिलेगा, कुछ इस तरीके का आपको यहाँ पे कॉल क्वालिटी देखने मिल जाएगा वाइट कॉलिंग। बाकी आप लोग कमेंट में बताइए कि आपको जो इसकी कॉल क्वालिटी है वो कैसी लगी। और वहीं पे अगर बात करूं विंग्स एक्सपायर की, जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने इसे यहाँ पे पहना हुआ है और अब ये जो ऑडियो रिकॉर्ड हो रहा है डायरेक्टली इसके माइक के थ्रू हो रहा है और आपको यहाँ पे आइडिया लग जाएगा कि किस तरीके का आपको यहाँ पे ऑडियो एक्सपीरियंस देखने मिलता है, किस तरीके का आपको यहाँ पे कॉल क्वालिटी देखने मिलेगा जब भी आप कॉल वगैरह करेंगे। बाकी आप लोग कमेंट में बताइए कि आपको विंग्स फैंटम प्रो का और विंग्स एक्सपायर दोनों का ही कॉल क्वालिटी या फिर ऑडियो क्वालिटी कैसा लगा इनके माइक के थ्रू। सो गाइस टाइम फॉर गेमिंग टेस्ट। और दोनों ईयरबड्स में आपको यहाँ पे 65 मिलीसेकंड्स की लो लेटेंसी देखने मिलती है। और सबसे पहले यहाँ पे टेस्ट करते हैं विंग्स फैंटम प्रो को और इसके बाद में टेस्ट करेंगे विंग्स एक्सपायर को। सो गाइस गेमिंग के लिए हम यहाँ पे रेडी है, ये है विंग्स फैंटम प्रो। और सबसे पहले मैं आपको विदाउट गेमिंग मोड दिखा दूं कि कैसा एक्सपीरियंस होता है। ओके
सो जैसे कि आप देख सकते हैं थोड़ा सा लेटेंसी यहाँ पे फील होता है, लेकिन आपको क्या करना है, आपको राइट वाले ईयरबड्स पे 2 सेकंड तक प्रेस करे रखना है और जो गेमिंग मोड है वो यहाँ पे ऑन हो जाएगा और साथ में जो एलईडी है वो ब्रीथ होता रहेगा और आपको पता चलेगा कि जो गेमिंग मोड है वो यहाँ पे ऑन है। और अब यहाँ पे देख लेते हैं कि जो गेमिंग एक्सपीरियंस है वो कैसा देखने मिलता है। सो गाइस, जैसे कि आपने देखा कि ये ऑलमोस्ट रियल टाइम जैसा आपको यहाँ पे एक्सपीरियंस देखने मिलता है। विद गेमिंग मोड जो लेटेंसी है तो वो काफी कम हो जाती है और अच्छा खासा आपको यहाँ पे गेमिंग एक्सपीरियंस देखने मिल जाता है विद गेमिंग मोड। सो गाइस, विंग्स एक्सपायर को अब मैंने यहाँ पे कनेक्ट कर दिया है और गेमिंग मोड डायरेक्टली यहाँ पे ऑन कर दिया है और इसे यहाँ पे टेस्ट कर लेते हैं। सो गाइस, जैसे कि आपने देखा जो गेमिंग एक्सपीरियंस है वो आपको यहाँ पे सेम एज इट इज देखने मिल जाता है विंग्स फैंटम प्रो जैसा। और इवन जो विंग्स फैंटम है पुराना वाला, उसमें भी आपको 65 मिलीसेकंड्स की लो लेटेंसी देखने मिलती है। वहाँ पे भी आपको जो गेमिंग एक्सपीरियंस है वो आपको सेम एज इट इज देखने मिल जाता है और गेमिंग मोड में दोनों का जो गेमिंग एक्सपीरियंस रहा वो काफी अच्छा रहा। सो गाइस, अब बात करते हैं दोनों ईयरबड्स के साउंड क्वालिटी की। और फर्स्ट ऑफ ऑल अगर बात करूं यहाँ पे विंग्स फैंटम प्रो की, सो गाइस प्राइस के हिसाब से जो यहाँ पे साउंड क्वालिटी है वो मुझे यहाँ पे अच्छी लगी। लाउडनेस काफी अच्छी है, बेस भी आपको यहाँ पे अच्छा खासा देखने मिल जाता है, इवन लो मिड्स हाई भी आपको यहाँ पे अच्छे देखने मिल जाते हैं। और जो मेरा एक कंप्लेन था पिछले विंग्स फैंटम में कि जो साउंड क्वालिटी है वो थोड़ी सी क्लैरिटी मिसिंग है, लेकिन यहाँ पे आपको वो थोड़ी सी बेटर देखने मिलती है। अगर मैं इसके साउंड क्वालिटी को कंपेयर करूँ विंग्स फैंटम प्रो के मुकाबले, तो जो यहाँ पे साउंड क्वालिटी है वो आपको यहाँ पे बेटर देखने मिलती है, क्लैरिटी थोड़ी अच्छी है, लाउडनेस भी आपको यहाँ पे अच्छा देखने मिल जाता है। लेकिन एक चीज मैंने यहाँ पे फील किया, जो बेस है वो यहाँ पे थोड़ा सा हल्का सा कम लगा एज कम्पेयर टू विंग्स फैंटम, हल्की सी कमी लगी बेस की। बाकी इसके अलावा ओवरऑल जो साउंड क्वालिटी है वो मुझे यहाँ पे विंग्स फैंटम प्रो में काफी सही लगी एंड फॉर द प्राइस आपको यहाँ पे साउंड क्वालिटी अच्छी खासी देखने मिल जाती है। और वहीं पे अगर बात करूं विंग्स एक्स फायर के साउंड क्वालिटी की, तो जो इसकी साउंड क्वालिटी फॉर द प्राइस वो भी मुझे यहाँ पे अच्छी लगी, क्योंकि इसमें आपको 8 nm का ड्राइवर्स देखने मिलता है, तो जो बेस है वो थोड़ा सा कम है एज कम्पेयर टू विंग्स फैंटम एंड विंग्स फैंटम प्रो। लेकिन जो यहाँ पे साउंड क्वालिटी वो काफी ज्यादा शार्प है, काफी क्लियर आपको यहाँ पे साउंड क्वालिटी देखने मिल जाती है। और इसी के साथ में जो लो मिड्स हाई है वो भी काफी अच्छे से मैनेज कर लेता है। सो ओवरऑल जो आपको यहाँ पे साउंड एक्सपीरियंस देखने मिलता है फॉर द प्राइस वो आपको यहाँ पे अच्छा खासा देखने मिल जाता है। और अगेन मैं कहना चाहूंगा कि आपको यहाँ पे जो बेस है वो हल्का सा कम देखने मिलेगा। अगर बात करूं इस ईयरबड्स के अल्टरनेट की इसी प्राइस पॉइंट में, तो आप ट्रुक BTG 2 चेक कर सकते हैं, उसका भी रिव्यू मैंने किया है, उसका लिंक आपको यहाँ पे आई बटन में देखने मिल जाएगा। वो भी 2000 का आता है, लेकिन आपको यहाँ पे इससे बेटर साउंड एक्सपीरियंस और साथ में जो बेस है वो देखने मिल जाता है। लेकिन अगर आपको बेस से इतना ज्यादा मतलब नहीं तो आप इसके लिए भी जा सकते हैं। इसमें जो डिजाइन है वो आपको काफी अट्रैक्टिव देखने मिलता है। ये जो LED वो मुझे यहाँ पे काफी ज्यादा सही लगा और इसके साथ में जो ओवरऑल साउंड क्वालिटी है मुझे प्राइस के हिसाब से यहाँ पे अच्छा लगा। सो गाइस, अब बात करते हैं दोनों ईयरबड्स के प्राइस एंड अवेलेबिलिटी के बारे में। तो फर्स्ट ऑफ ऑल अगर बात करूं विंग्स फैंटम प्रो की, तो इसकी प्राइसिंग रखी गई 2799 यानी 2800 रुपीज। और अगर बात करूं यहाँ पे विंग्स एक्स फायर की, तो जो इसकी प्राइसिंग रखी गई वो है 1999 यानी 2000 रुपीज। और दोनों ही फ्लिपकार्ट पे अवेलेबल है, साथ में विंग्स के ऑफिशियल वेबसाइट पे अवेलेबल है। दोनों का लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन दे दूंगा, वहां से आप डायरेक्टली इसे चेकआउट कर लेना। और अगर आप कंफ्यूज है कि इन दोनों में से आपको कौन सा बाय करना चाहिए, तो यार दोनों ही डिफरेंट सेगमेंट के प्रोडक्ट है। ये आता है 2800 रुपीज का, और अगर आपको थोड़ा सा प्रीमियम क्वालिटी चाहिए, केस एंड ईयरबड्स की बिल्ड क्वालिटी थोड़ी सी प्रीमियम रहे और साथ में जो बेस है और ऑडियो एक्सपीरियंस है वो आपको थोड़ा सा बेटर चाहिए, तो आप इसके लिए जा सकते हैं। लेकिन अगर आपका बजट कम है तो आप इसके लिए भी जा सकते हैं। इसमें भी जो आपको साउंड क्वालिटी, बेस और सारी चीजें अच्छी देखने मिल जाती है। साथ में दोनों ईयरबड्स में आपको सेम लो लेटेंसी देखने मिलता है 65 मिलीसेकंड्स का। तो ये आपके बजट पे डिपेंड करता है। अगर आपका बजट कम है तो आप इसके लिए जा सकते हैं, अगर आपका बजट थोड़ा सा ज्यादा है तो आप इसके लिए जा सकते हैं। या फिर इन दोनों के बीच में विंग्स फैंटम भी है, उसे भी आप चेकआउट कर सकते हैं। इसकी जो प्राइस है वो वेरी होती रहती है 2000 से 2500 के बीच में, तो इसे भी आप चेकआउट कर सकते हैं। और गाइस, इसी के साथ में इस वीडियो में इतना ही। होपफुली आप सभी को ये दोनों ईयरबड्स पसंद आए होंगे और आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपका कोई डाउट या फिर क्वेश्चन है इन दोनों ईयरबड्स को लेके, तो नीचे कमेंट कीजिए, मैं उसका आंसर करूंगा। और इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ में। जो भी एक गेमिंग ईयरबड या फिर स्टाइलिश ईयरबड्स बाय करना चाहता है, उन लोगों के साथ में कमेंट करके बताइए कि आपको ये ईयरबड्स कैसे लगे और साथ में ये वीडियो आपको कैसा लगा। और ऐसी ही और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पे भी क्लिक कर लीजिए, जिससे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आप सभी को मिलते रहे। और मैं मिलता हूं ऐसे एक और नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।